भाई कुछ कस्टमर होते हैं और कहते हैं मोबाइल रिपेयरिंग वाले टेक्नीशियन चोर होते हैं। सपोज दैट मैंने मान लिया, ठीक है, कि हम चोर हैं। बट एक बात बताओ आप, अगर हम आपके फोन में से कोई पार्ट निकाल लेंगे तो आपका फोन नॉर्मली वर्क कैसे करेगा? आप ये बताओ हमें पहले। और आप लोग बोलते क्या हो, हमारे फोन में से माइक निकाल लिया, हमारे फोन में से स्पीकर निकाल लिया। और भाई कुछ महान लोग तो ये भी बोलते हैं हमारे फोन में से आईसी निकाल लिया। आप लोगों में इतना कॉमन सेंस नहीं होता है। अगर हम आपके फोन में से स्पीकर निकाल लेंगे तो आपके फोन में साउंड कहां से आएगा? ठीक है, और अगर माइक निकाल लेंगे तो आप बात कैसे करोगे कॉलिंग पे? और भाई जो महान लोग कहते हैं आईसी निकाल लिया, भाई एक बात बताओ, आईसी कितना होता है फोन के अंदर, आपको ये पता है? तो भाई ऐसे झूठ मत फैलाया करो, ठीक है? अगले बंदे का काम खराब होता है यार। हर टेक्नीशियन यही चाहता है उसके पास जो भी कस्टमर आए वो सेटिस्फाई होकर जाए, बट आप लोग ऐसा नहीं सोचते हो तो क्या ही करें। बाकी 2 शब्द ऐसे महान लोगों के लिए कमेंट में बता देना और बाकी लोग फॉलो कर लो।